अस्सलाम वालेकुम जनाब। अज तुहाडे वास्ते जो 3 पट्ठा ते 2 ब्रीडरां दी लाड लैंदी बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी वाली माशाल्लाह चीज़ां सन। ते यह नागरा बीतल च ते ब्लैक बीतल माशाल्लाह चेक करो, बिल्कुल तोते फेस च और पिछे दे मुड़वे सिंह ते कन्ना दी लेंथ भी चेक कर सकते हैं। कम से कम 16-16 इंच 17-17 इंच लंबे कान पे। ते यह नागरा बीतल भी माशाल्लाह चेक करो, पिछे दे मुड़वे सिंह और कन्ना दी लेंथ भी वेखो, कन्ना दी चौड़ाई भी वेख सकते हैं कितने तिकर लंबे कान आ रहे हैं। तो बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी वाली माशाल्लाह पट्ठा लिया तुहाडे वास्ते। तुहानूं टोर के भी कही सा, चारा वगैरह खवा के भी कही सा। तो बहुत ज़बरदस्त 14-14 हज़ार रेट कर रहे हैं, लेकिन फिर भी रेट जायज़ मुनासिब हो जासी। लो जनाब चेक कर सकते हैं, टोर रही है माशाल्लाह सेहतमंद और एक्टिव माशाल्लाह जानवर चिट्टियां अखी दे विच। ते उस तो बाद तुहानूं ना पट्ठा भी एक होर पार्ट भी कही सा, उस तो बाद तुहानूं ब्रीडर भी विखावांगे। दोनों माशाल्लाह क्वालिटी वाली चीज़ हैं। ए वेखो चारा वगैरह खा रहे हैं। जनाब तीसरे नंबर तो माशाल्लाह पट्ठा की बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी वाली मक्खी चीनी माशाल्लाह जीनी जाती है, बहुत ज़बरदस्त। यदी उम्र मेरे भाई ने पई कम से कम 8 तो 9 महीने यदी उम्र पई, 8 तो 9 महीने की उम्र है माशाल्लाह। क्वालिटी वाली चीज़ है पई, पूछल बिल्कुल सीधे रखा। तो लो जनाब टोर के तो नहीं विखा रहे हैं, चारा वगैरह खवा के भी कैसा है कि माशाल्लाह सेहतमंद एक्टिव है पई। लो जनाब चेक कर सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी वाली जनाब चीज़ है पई, चारा वगैरह खा रही है। और तुहानूं हुण जिन्ना बकरे भी खाने पे 20-20 हज़ार रुपये बकरे ने पे, जेडे तुहानूं इस लाड़ दे 14-14 हज़ार रुपये रेट लाया फिर भी जायज़ हो जासी। ए वेखो आम इतनी झालर आम किसी बकरे की नहीं होती। दोवें बकरे माशाल्लाह नकौड़े और झालर च ए लाल जिन्ना माशाल्लाह नागरे कलर च, नागरा बीतल जिन्हों आखदे ने, बिल्कुल चमड़ी खिच्चो बिल्कुल ढीली चमड़ी च। ते बनने वाली चीज़ पे ब्लैक मक्खी चीनी च वेख लिया तुसीं ते नागरा बीतल बहुत क्वालिटी वाली चीज़ है। तो टोर के भी कैसा है, चारा वगैरह खवा के भी कैसा है। तो वीडियो एंड तक वेना। लो जनाब बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी वाला माशाल्लाह हाइट कादी चेक कर सकते हैं, चंगे हाइट कादे च माशाल्लाह एक्टिव है, कुछ सेहतमंद एक्टिव माशाल्लाह जानवर है। तो हुण तुहानूं चारा भी खवा के भी कैसा है कि माशाल्लाह बेहतरीन माशाल्लाह जानवर हैं और सेहतमंद जानवर की निशानी होंगी माशाल्लाह एक्टिव होंदा है पिया। तो लो जनाब तुहानूं ये चारा भी खवा के भी खाने हैं। ये वेखो जनाब, ए वेखो माशाल्लाह चारा वगैरह खा रहे हैं पे, एक्टिव और सेहतमंद जानवर उस।